हेलो एंड वेलकम गाइस अगर किसी को भी हैंड फीडिंग बर्ड्स चाहिए, कॉकटेल्स के बच्चे चाहिए जिसमें लुटीनो या फिर आप ये कलर देख सकते हैं चाहिए हो तो मेरे से कांटेक्ट कर लीजिए मेरे नंबर पर। अभी हैंड फीडिंग बर्ड्स सेल पर हैं, बेबीज़ हैं मेरे पास हैंड फीडिंग के लिए। बहुत सारे कलर हैं, बहुत सारे बेबीज़ हैं। जिसको चाहिए जल्दी कांटेक्ट कीजिए, हमारे नंबर पर डायल कीजिए, आपको नंबर मिल जाएगा स्क्रीन पर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जल्दी से कांटेक्ट कर लीजिए गाइस, और चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जल्दी जल्दी